गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। गुड मॉर्निंग मैम। हाउ आर यू बेटा? फाइन मैम। चलो आज हम एक एक्टिविटी करें। यस मैम। तो आज हम एक एक्टिविटी करेंगे जो एनिमल्स की साउंड से रिलेटेड होगी। हम सबको पता है ना, सारे एनिमल्स की अलग अलग आवाज होती है। यस मैम। तो चलो करके देखते हैं। सबसे पहले साउंड ऑफ कैट। वेरी गुड। साउंड ऑफ डॉग। गुड बेटा, वेरी गुड। साउंड ऑफ लॉयन। अरे वाह, वेरी गुड। डर गए सभी। साउंड ऑफ एलिफेंट। वेरी गुड बेटा, गुड।